इतनी सारी गाड़ियों में से कैसे पहचानूं कि कौन सी गाड़ी चोर लेके जा रहे हैं, लेकिन मैं फिर भी पहचानने की कोशिश करता हूं। यही गाड़ी चोर लेके जा रहे हैं, लेकिन उसे देखने से पहले उसे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है वो पास हो जाएगा, मगर आपको भी एक काम करना होगा। तुम्हें उस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और बेटे जाते जाते कमेंट में अल्लाह का नाम लिख दो, उसका तो पापड़ ही बन गया।